अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमें समझ नहीं आती हिंदुस्तानी हैं ही पागल या फिर ये खुद ही ऐसा अपने लिए करते हैं ताकि खबरों की जीनत बने रहें और इनके ऊपर बात होती रहे, चाहे वो बेइज्जती की बात हो, चाहे वो अच्छी बात हो या गलत बात हो या जैसी भी बात हो। एक वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। अब अक्सर फ्रीजर के अंदर जो है वो बर्फ जम जाती है। आपके घर में भी फ्रीजर ज़ाहिर है होगा, फ्रीजर का जो ऊपर वाला हिस्सा होता है उसके अंदर अक्सर बर्फ जम जाती है। अब हिंदुस्तान के घर में ऐसा ही होता है, एक फ्रीजर के अंदर जो है वो बर्फ जम जाती है। अब घर वाले समझते हैं कि यहाँ पर भगवान ने खुद जो है कदम रख दिया है इस फ्रीजर के अंदर और उन्होंने उसको भगवान करार देकर जो है लोग उस घर में आ रहे हैं, उस फ्रीजर के अंदर उस बर्फ के आगे फूल भी रख रहे हैं और उसके दर्शन भी कर रहे हैं, उसकी पूजा भी कर रहे हैं, वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड भी कर रहे हैं कि हमारे घर में खुद भगवान चल कर आए हैं। अब इसको जो है वो शिवलिंग करार दे दिया गया है। अब ये खास शक्ल के अंदर जो है ये बर्फ बनी है और इसको देखकर जो है वहां पर लोगों ने ये गुमान कर लिया है कि ये अब हमारा भगवान है। अब जाहिर है अक्सर फ्रीजर के अंदर ऐसा होता है कि लाइट ना होने की वजह से या फ्रीजर की स्पीड कम होने की वजह से पानी जो है वो ऊपर से जो फ्रीजर की छत होती है उससे कतरा कतरा गिरता रहता है। अब जैसे ही वो कतरा कतरा गिरता है तो वो नीचे जो है वो बर्फ बनती रहती है और वो बर्फ बनकर यूं शक्ल इख्तियार कर लेती है जैसे एक छोटी सी चोटी हो। अब उस छोटी सी चोटी को बजाय इसकी कि वो फ्रीजर को साफ कर लें, उन्होंने उसको ही भगवान बना दिया है। लोग आ रहे हैं, वहां पर फूल भी अंदर रख रहे हैं, लोग पूजा भी कर रहे हैं, अपनी मन्नतें भी मांग रहे हैं, अपने लिए दुआएं भी कर रहे हैं। तो आप लोग खुद अंदाजा लगाएं इनकी ज़हनियत का कि एक बर्फ को देखकर जो है इन्होंने उसको भगवान बना दिया है। इनका अल्लाह ही हाफिज है।